मुंबई से कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक आने में? खाना मिला सब कुछ? यहाँ नहीं मिला? बाहर लोगों को साइड में देखा ना, वैसे आ रहा हूँ पास से खाना वाना कोई आ रहा, कहाँ जाने आ जाओ, कहाँ जाएंगे सर? गोरखपुर। कोई और खाने वाने की दिक्कत नहीं, बच्चों बच्चों किसी चीज़ की, सिर्फ खाने और पानी की दिक्कत है? खाने का खाना भिजवा दिया, पानी भिजवा दिया, नहीं उधर भी है और बच्चे के दोनों लेटों को भिजवा दिया है। मैं कहता हूँ